सर्दियों में अपनी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने का सबसे अच्छा तरीका होता है तिल और गुड़ खाना। तिल के लड्डू और गजक तो आपने खाए होंगे, पर आज हम आपको बताते हैं तिल मावा रोल बनाना। ये हम गुड़ से ही बनाएंगे। तो इसके लिए हम सबसे पहले गुड़ को या तो किसनी से, चाकू या फिर मेरी तरह कंपा कसनी से, किसी से भी आप गुड़ को बारीक बारीक काट लीजिए। इसमें ज्यादा मोटे टुकड़े ना रहें। हमें ऐसा ही गुड़ चाहिए। नमस्कार दोस्तों, लोकुक में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने रोल बनाना। इसके लिए हमें ज्यादा सामान नहीं चाहिए। मैंने 250 ग्राम सफेद तिली ली है और 200 ग्राम खोआ है। गुड़ हमें देसी वाला ही लेना है। 250 ग्राम गुड़, थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट और ये 1 चम्मच इलायची पाउडर। बस हमें गैस पर कढ़ाई चढ़ानी है और सबसे पहले अपनी तिली को भूनना है। इसको बिल्कुल हल्का सा ही रोस्ट करेंगे, बस इसका कच्चापन निकल जाए और इसमें से हल्की सी खुशबू आने लगे। इसको रोस्ट करने के बाद हम इसे निकाल लेंगे और थोड़ा ठंडा करने के लिए रख देंगे। हमें तिली को एकदम ठंडा ही पीसना है, नहीं तो इसमें तेल निकल आता है। ये देखिए तिली भुन गई हमारी। अब हम इसे एक साइड में रख देते हैं। उसी कढ़ाई में हम अपने खोआ को भूनेंगे। ये मेरे घर का खोआ है, इसलिए थोड़ा सा गीला है। इसे हमें थोड़ा सा ड्राई करना है। अब इसमें हम इलायची पाउडर मिला लेते हैं। अगर हम इसी खोआ से रोल बनाएंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हमें तिल मिलाना पड़ेगा, इसलिए थोड़ा सा इसे ड्राई करके और फिर इसे हम ठंडा करने के लिए रख देते हैं। ये हमने गैस बंद कर दी और इसे ठंडा करने के लिए रख दिया। हमने जो तिल ठंडी की है भूनकर, उसमें से 4-5 चम्मच हम अलग निकाल लेते हैं और बाकी तिल को हम पीस लेते हैं। ये ग्राइंडर लिया हमने और इसमें हम पीस लेते हैं। एकदम बारीक नहीं पीसनी है, हल्की सी दरदरी रहे, बस ऐसी पीसनी है। दोस्तों, अगर इसे हम मार्केट से लेने जाएंगे तो ये मिठाई बहुत महंगी मिलेगी। हम इसे घर पर आराम से बहुत आसान तरीका से बना सकते हैं और घर पर बनाने के बाद खाने में बहुत खुशी मिलती है और हाइजीनिक तो रहती ही है। लीजिए, हमारी तिली भी पिसकर तैयार हो गई। ये देखिए, हमें ऐसी तिली पीसना है। थोड़ी सी दरदरी है ना। बस अब हम क्या करेंगे, हमारा खोआ भी बिल्कुल ठंडा हो गया है, तो इसमें हम अब मिला लेते हैं गुड़। गुड़ और खोआ को हम आपस में मिलाएंगे तो धीरे धीरे ये थोड़ा सा मेल्ट होता जाएगा और खोए में मिलता जाएगा। दोस्तों, इसे गुड़ की बजाय हम बूरे से भी बना सकते हैं और पिसी हुई चीनी से भी। बस क्या है कि हम बूरे से और चीनी से बनाएंगे तो इसमें हमें 2 चम्मच या 3 चम्मच दूध की आवश्यकता होगी, पर हम गुड़ से बना रहे हैं इसलिए हमें इसमें दूध की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। सर्दियों में गुड़ खाना बहुत फायदेमंद होता है, इसलिए हम इसे गुड़ से बना रहे हैं। एक तो हमारी ठंड को दूर भगाता है, दूसरा हमारा हीमोग्लोबिन भी बढ़ता है। लीजिए, गुड़ और मावा मिल गए हैं। थोड़े से बचे हैं, वो हम तिली मिलाते मिलाते भी मिलते जाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे तिली, थोड़ी थोड़ी कर कर डालेंगे, एकदम नहीं डालेंगे। बस मिलाते जाएंगे और तिली को डालते जाएंगे। जब हमारी पूरी तिली मिल जाएगी फिर हम देखेंगे कि ये हमारा डो कैसा बना। अगर हमारा डो थोड़ा सा लूज लगता है तो इसमें हम थोड़ी सी तिली और मिला सकते हैं। वैसे ये रेशियो एकदम परफेक्ट है। कभी कभी क्या होता है कि गुड़ की क्वालिटी पर भी डिपेंड करता है। अब ये हमने सारी तिली को इसमें मिला लिया। दोस्तों, संक्रांति आने वाली है।
आप हर बार की तरह सिर्फ तिल के लड्डू ना बनाएं, इस रोल को भी शामिल करें। एक बार आप बनाकर खा के देखिए, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और किसी को देने में भी ये बहुत खूबसूरत लगेगा। लोग आपकी तारीफ जरूर करेंगे। तो लीजिए, हमारा मिक्सचर एकदम तैयार हो गया। हमने जो साजी तिली बचाई थी ना, उसको हमने डाल दिया। ये क्या है, अलग से दिखेगी ना तो और भी बहुत खूबसूरत लगेगा। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए रख देते हैं। जब तक हम क्या करते हैं, अपने चॉपिंग बोर्ड पर फॉइल को फैला लेते हैं। फॉइल फैलाने के बाद इस पे हम थोड़ा सा घी लगा लेते हैं या ऑयल लगा लेते हैं, जिससे कि हमारा डो इस पे चिपके ना। ये हमने ऑयल लगा लिया। फॉइल के साथ साथ हम थोड़ा बेलन को भी चिकना कर लेंगे, क्योंकि हम डो को थोड़ा सा बेलेंगे। ये हमने बेलन पर भी लगा लिया। इसके बाद हम अपनी बची हुई साबुत तिली को इस पर फैला लेंगे, जिससे कि ये हमारे डो में अच्छे से लग जाए। ये हमारा डो निकलकर फॉइल पर आ गया। देखो कितनी आसानी से कढ़ाई एकदम साफ हो गई। अभी ये थोड़ा सा लूज है, क्योंकि ये पूरी तरह अभी ठंडा नहीं हुआ है। हम इसका रोल बनाकर फिर इसे फ्रिज में रखेंगे। अभी इसको हमने थोड़ा सा फैला लिया और साइड से भी हम एक सा करते जाएंगे। अब बेलन की सहायता से इसे हम बेल लेते हैं। इसको हम थोड़ा सा लंबा बेलेंगे, क्योंकि हमें इसका रोल बनाना है। अब इस पे हम ड्राई फ्रूट फैला लेते हैं। आपको जो पसंद हो वो आप इसमें ड्राई फ्रूट शामिल कर सकते हैं। मैंने इसमें बादाम, पिस्ता और काजू ले लिए हैं। इनको हमने इस पर लगा दिया और इसे हम बेलन की सहायता से थोड़ा सा और बेल लेंगे, जिससे कि इसमें ये अच्छे से कोट हो जाए, दब जाए, ये निकले नहीं। अब इसका हम बनाएंगे रोल। रोल बनाने के लिए हम फॉइल का भी यूज करेंगे। फॉइल की सहायता से हम रोल बनाते जाएंगे और फॉइल को थोड़ा हटाते जाएंगे। फॉइल के साथ हमें रोल नहीं बनाना है, वरना फॉइल अंदर चली जाएगी। ऐसे ही हम इसको पूरा रोल कर लेंगे। बस फॉइल को हटाते जाएंगे और रोल करते जाएंगे। आप चाहो तो ड्राई फ्रूट की जगह इसमें मूंगफली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मूंगफलियों को भूनकर हल्का सा क्रश करके फिर इसमें डाल सकते हैं, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब ये हमारा रोल बनकर तैयार हो गया। इसे हम इसी फॉइल में लपेट कर और 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे, या फिर आप चाहो तो 10 मिनट के लिए फ्रीजर में भी रख सकते हो। ये हमने अच्छे से रोल एकदम तैयार कर लिया और इसमें बची हुई सारी साबुत तिली को लपेट दिया। इसमें जितनी तिली अच्छे से लगी होगी, ये उतना ही खूबसूरत दिखेगा। हमने दोनों तरफ से इसको लपेट कर और 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया। अब ये देखिए, फ्रिज में से निकाल कर हम अपने रोल को देखते हैं। देखिए अब कितना बढ़िया एकदम दिखने लगा और ये टाइट भी हो गया। अब इसके हम आधा आधा इंच के करीब रोल कट कर लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। ऊपर से तिली लगी हुई और अंदर से ड्राई फ्रूट्स। आ हा हा हा, क्या कहने हैं। जब इसको हम मुंह में रखेंगे ना तो एकदम घुल जाएगा, क्योंकि ये खाने में बहुत सॉफ्ट है। ऐसे ही हम अपने पूरे रोल बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए, मैं आपको एक तोड़ के भी बताती हूँ, है ना बिल्कुल सॉफ्ट। अब ऐसे ही आप सारे टुकड़ों को तैयार करिए और एक बार जरूर बनाकर खाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रोल कैसा लगा।